سورة النحل آية نمبر 43. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفثه وما قوله أرسلنا हमने भेजा मेन से पबली का आपसे कहें इल्ला मगर रिजाला मर्दों को नूही हम नहीं करते थे इलैहिम उनकी तरफ फसअलू बस तुम सवाल करो अहलत जिक्री जिक्र वालों से इन अगर कुंतुम हो तुम ला तअलमून नहीं जानते बिलबैनात वाज़े निशानियों के साथ वज़ुबुर और सहीफ़ों के साथ वअंज़लना और हमने नाज़िल किया इलैका आपकी तरफ अज़्ज़िक्रा ज़िक्र नसीहत लितुबैना ताकि आप वाज़े करो लिन्नास लोगों के लिए मा उसे नुज़िला जो नाज़िल किया गया इलैहिम وَلَعَلَّهُمْ اور تاکہ وہ يَتَفَكَّرُونَ غور و فکر کریں وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ اور ہم نے نہیں بھیجا آپ سے پہلے مردوں کو مگر مردوں کو ہی ہم ان کی طرف وحی کرتے تھے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ اگر تم نہیں جانتے تو اہل کتاب سے پوچھو بالبینات والزبور واضح نشانیوں کے ساتھ اور صحیفوں کے ساتھ پوچھو وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ اور ہم نے آپ کی طرف ذکر نازل کیا تاکہ آپ کھول کر بیان کرو لوگوں کے لیے جو ان کی طرف نازل ہوا وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ اور تاکہ وہ غور و فکر کریں پہلی آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے مشرکین کے ایک شبہے کا رد فرمایا مشرکین کہتے تھے کہ ہم نہیں مانتے کہ اللہ نے آپ کو رسول بنایا کیوں اللہ کی ذات اتنی بڑی ہے اللہ کو یہ لائق ہی نہیں ہے کہ اللہ کسی بشر کو اپنا رسول بنائے اللہ نے اگر کوئی رسول بنانا ہوتا تو اللہ نور میں سے کسی کو رسول بناتا بشر کو اللہ نے رسول کیسے بنا دیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو جواب دیا کہ تم یہ بتلاؤ کہ تم اس سے پہلے جو انبیاء گزرے ہیں موسیٰ عیسیٰ اور جتنے بھی گزرے ہیں ابراہیم اسماعیل اسحاق تم ان سب کو مانتے ہو بس تم اس طرح کرو کہ اہل کتاب سے پوچھو کہ جو اس سے پہلے نبی آئے تھے وہ بھی مرد تھے انسان تھے یا نور اور اللہ کے فرشتے تھے پوچھو وہ بشر تھے کہ نور تھے پوچھو تم ان سے فَسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ تو میں نے ذکر سے پوچھا یہاں سے ایک بات تو واضح ہوئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے آپ بشر تھے آپ کو نور کہنے والا بندہ وہ سراسر قرآن اور حدیث کی نصوص کی خلاف ارضی کر رہا ہے ہاں اگر آپ کے نور سے مراد نور ہدایت ہے کہ آپ ہدایت تھے تو پھر آپ یقیناً نور تھے اور پھر آپ کے بعد جتنے صحابہ کرام تھے وہ بھی نور تھے وہ بھی نور ہدایت تھے اور اس کے بعد جو ائمہ ہدا تھے جو نیک لوگ تھے وہ بھی نور تھے کیونکہ وہ بھی نور ہدایت تھے پھر تو ہر نیک آدمی نور ہوا اگرچہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نور پر نہیں پہنچ سکتے لیکن ہوا تو نور نا کیونکہ نور سے مراد آپ ہدایت کو لیتے ہیں تو میں نے ذکر سے پوچھو یہاں پر اہل ذکر سے مراد ہے اہل کتاب یہودی اور عیسائی چونکہ مشرکین اور یہودی عیسائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرنے میں ایک تھے تو یہ کہا کہ وہ اس مسئلے میں وہ بھی تمہارے ساتھی ہیں چلو ان سے اتنا پوچھو کہ جب پہلے نبی آئے تھے وہ بشر تھے کہ نور تھے تاکہ تمہاری تسلی ہو سکے ان کو تم لا تعلمون اگر تمہیں نہیں نہ پتا کہ وہ کیا تھے پہلے نبی تھے اہل کتاب سے پوچھو یہاں پر اہم ترین مسئلہ ہے تقلید کا
बाज़ लोगों ने यहाँ से तकरीर का मसला साबित किया कि कुरान कहता है तुम्हें अगर पता नहीं है तो तुम अहले जिक्र से पूछो, हालांकि ये आयत उतरी है मुशरिकीन मक्का पर, लेकिन हम कहते हैं कि कुरान की आयत आम है, खास नहीं है, यानी इसके लफ्ज़ आम है, ठीक है, मान लिया। अब यहाँ पर मसला क्या था, अकीदे का बहस ये चल रही थी कि नबी नूर है कि बशर है, नबी पहले भी जितने आए वो बशर ही थे, अगर तुम्हें यकीन नहीं तो तुम अहले जिक्र से पूछो, अहले किताब से पूछो, यानी अकीदे की एक बात है उसकी तस्दीक करने के लिए कहा कि जाओ अहले किताब से पूछो। लेकिन आप अफसोस, सख्त अफसोस देखिए कि बाद लोग जो तकरीर के कायल हैं उनकी सब किताबों के अंदर लिखा हुआ है कि अकीदे में तकरीर नहीं हो सकती, ये बात अपने जहन में बिठा लीजिए। बात तकरीर का मसला इंशाल्लाह दबता जा रहा है, ये ख़त्म हो जाएगी तकरीर अल्लाह की तौफीक से, लोग असल कुरान और हदीस की तरफ आएंगे। लेकिन मैं आपको थोड़ा सा वजाहत कर दूँ ताकि आपको पता चले मसला है क्या। ये कहते हैं अकीदे के जितने मसाइल हैं उनमें तकलीद नहीं हो सकती। नंबर दो, जितने मंसूस मसाइल हैं हर वो मसला जो कुरान और हदीस में आ गया उसमें तकलीद नहीं हो सकती। ये बातें हैं, वगरना ये अकीदे में भी तकलीद करते हैं और मसाइल में भी जो कुरान और हदीस में वाज़े आया उसमें भी तकलीद करते हैं उसके मुकाबले। लेकिन ज़ुबान से बड़ा प्यारा इनका ये जुमला है कि जी हम अकीदे में तकलीद नहीं करते और मंसूस मसाइल में, यानी जो कुरान और हदीस में मसले आ गए उसमें भी तकलीद नहीं करते, इसमें कुरान हदीस को मानते। अच्छा, आप तकलीद किस मसले में करते हैं? कहते हैं दो जगहों पर, वो मसाइल के जिनमें दो तरह की हदीस आती है, एक में है ये काम करो दूसरे में है ना करो, यानी कि नुसूस मुतआरिज़ हैं, हम वहाँ पर इमाम साहब की तकलीद करते हैं कि हमें समझ आ सके कि हमने कौन सी नस पे अमल करना। और दूसरा मुकाम ये है कि एक मसला कुरान और हदीस में वाज़े बयान ही नहीं हुआ, हम उस मसले में भी तकलीद करते हैं। मेरी एक साहब से एक दफ़ा बात हुई, ये इधर हमारे करीब रहते थे हमें रोड पर, वो फौत हो चुके हैं, अलामा साहब काफ़ी मारूफ शख्सियत थे, मेरी उनके किसी मरीज ने टेलीफोन पे बात करवाई तो तकलीद पे ही गुफ्तगू थी, तो मुझे कहने लगे कि तकलीद ना करने पर तुम्हारे पास क्या दलील है। मैंने कहा जी आपके पास तकलीद करने पर क्या दलील है, तो मुझे कहने लगे कि तकलीद करने पर दलील तो फसल फिक्री को ढूंढा था। मैंने कहा आप अकीदे में भी तकलीद करते हैं? कहने लगा नहीं, अकीदे में तो तकलीद नहीं होती। मैंने कहा कि इस आयत में लिखा हुआ कि अकीदे में तकलीद नहीं होती, तो उन्होंने आगे से फोन काट दिया, फोन उन्होंने काट दिया और बात नहीं की मेरे से। फिर वो साथी मुझे कहने लगा जी मैं आपको उनके पास लेकर जाऊंगा, लेकिन फिर वो नहीं लेकर गया। मसला ये है कि ये बात अच्छी तरह समझे, ये एक धोखा है। हम कहते हैं कि अगर अकीदे में भी तुम तकलीद नहीं करते, मसाइल में भी तकलीद नहीं करते, तुम आधे गैर मुकल्लिद हो और आधे मुकल्लिद हो। आधे गैर मुकल्लिद में जो ताना जो गालियां तुम गैर मुकल्लिदीन को देते हो तकलीद ना करने पर, वो आधी गालियां तो तुम्हें भी गई ना, क्योंकि आधे तो तुम भी गैर मुकल्लिद हो ना, तुम अकीदे में तकलीद करते हो ना, तुम मसाइल मंसूसा में तकलीद करते हो। तो यहाँ पर अल्लाह ने जो बात जिक्र की है वो अकीदे की है, फसअलु अहले फिक्री को तुम ना करो, ये अकीदे का मसला अगर तुम्हें नहीं पता तो अहले किताब से पूछो, यानी कि तुम जहाँ से तकलीद साबित करना चाहते हो वो तो मसले ही अकीदे का है, और अकीदे में तुम तकलीद के कायल ही नहीं हो। अब समझ आई बात, कि अकीदे में तकलीद के तुम कायल नहीं हो और जो आयत तकलीद के दलील पर लेकर आ रहे हो उस आयत में अकीदे का जिक्र है कि नबी नूर था के बशर था। अब ये अकीदे का मसला है कि अमल का मसला है? ये अकीदे का मसला है। और दूसरी बात, अहम तरीन बात, सवाल और चीज़ होती है, तकरीर और चीज़ होती है। सवाल और होता है, तकरीर और होती है। सवाल तो सारे सहाबा अल्लाह के नबी से करते थे, बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सवाल बाज़ दफ़ा सहाबा के नाम से किया, हाँ भाई इसके बारे में तुम क्या कहते हो, अल्लाह के नबी से सवाल करना, आप जिब्रील से सवाल किया करते थे, क्या आप जिब्रील के मुकल्लिद हो गए? आता ही नहीं आता हदीस के अंदर, आपने जिब्रील से कहा जिब्रील इसके बारे में बताओ, तो क्या आप नऊज़ बिल्लाह जिब्रील के मुकल्लिद हो गए? आपने सवाल किया, ये जाहिलियत है
सवाल करना तकलीद नहीं होता, सवाल तो अकीदे में भी होता है और आप अकीदे में तकलीद के कायल नहीं है। सवाल मंसूस मसाइल में भी होता है, उसके आप तकलीद के कायल। सवाल करना तकलीद नहीं है। फिर एक बात ये भी है कि सवाल तो आप करते हो अपने मौजूदा मौलवी से, फलानी मस्जिद के इमाम साहब से किया, फलानी से किया। अगर सवाल करना तकलीद है फिर तो आप वो कर ले तो उस मौलवी साहब पे जिसे आपने सवाल किया। आप हम भी कैसे होंगे अगर आप ये तो हम नहीं थी उसने जवाब फिका के मुताबिक दिए इसलिए हम मनफी हुए। हम कहते हैं कि अगर तुम इस वास्ते से हनफी बनते हो तो तुम इस वास्ते से मोहम्मदी क्यों नहीं बनते। अब निफा राय अल्लाह तुम कहते हो उन्होंने जो जवाब दिया वो हदीस के मुताबिक दिया, कुरान के मुताबिक दिया, फिर तो मोहम्मदी के अलावा ना हनफी क्यों कहलाते। तो ये बात मैंने मुख्तसर कर दी यहाँ पर बात, एक किसी और मौके पर इसको खोलेंगे। इस पर बड़ी तफसील है, यहाँ से तकलीद साबित नहीं होती बल्कि तकलीद का रद्द साबित होता है। क्यों? आगे अल्लाह ने फरमाया बिल बय्यिना कि बस ज़ुबूर, तुम इनसे सवाल करो दलाइल के साथ, पर तकलीद में दलील होती नहीं। तकलीद की तारीफ ये है कि किसी के कौल को बगैर दलील के तस्लीम कर देना, अख्दु कौल गैर बिला दलील, बगैर दलील के किसी के कौल को ले लेना, इसको तकलीद कहते हैं। तो यहाँ से तकलीद कैसे साबित होगी? बहरहाल तकलीद तो उम्मत के अंदर आई भी चौथी सदी के बाद है, ये मेरा मेरी बात नहीं है, ये शाह वलीउल्लाह हनफी, हनफी शाह वलीउल्लाह उन्होंने हुज्जतुल्लाह अल-बालिगा के अंदर लिखाया कि उम्मत के अंदर इस तकलीद की मुसीबत का वजूद चौथी सदी के अंदर आया, इससे पहले तकलीद नहीं थी। ये चार मसले और उम्मत के इत्तेफाक को इस तकलीद ने चार हिस्सों में रखी जी, या तुम मालिकी बनो, या तुम शाफी बनो, या तुम हम्बली। और ये जो आज हमें दरस देते हैं ना, कहते हैं गैर मुकल्लदीन ने हमारे इत्तेहाद को तोड़ा, ये बात वो करता है जिसकी आंखें इलम से अंधी हैं, वगैरह ना जिसने इनकी तारीख पढ़ी है उसको इतना पता है कि हनफी और शाफी की आपस में जंगें भी हुई हैं, और हनफी काजियों ने यह फैसला किया था कि हमारी सल्तनत के अंदर जो शाफी रहेगा वो जिजिया लेकर रहेगा, जिजिया जो काफर देकर मुसलमानों की सल्तनत पे आता है, और ये हनफी काजियों ने फतवे जारी किए थे कि शाफियों की लड़की ले सकते हो, इनको लड़की दे नहीं सकते, जो अहले किताब का हुक्म है। ये फैसले की लड़ाइयाँ किसने की? ये हमने की है। कहते हैं कि अहले हदीस ने इत्तेहाद तोड़ा, हम कहते हैं कि हम तो शुरू से चले आ रहे हैं और हम मुत्तहिद हैं। इत्तेहाद तो तुम लोगों ने तोड़ा, तुम एक दूसरे से लड़े भी हो, तुमने एक दूसरे से जिजिए और टैक्स भी लिए हैं, तुमने एक दूसरे के साथ रिश्तेदारियां भी खत्म की हैं, तुमने एक दूसरे पर कुफर के फतवे भी लगाए। बहरहाल ये तकरीर एक ऐसी मुसीबत है उम्मत के अंदर के जिसने बहुत नुकसान किया उम्मत मुसलमान के। लोग चार हिस्सों में, आज किसी को हदीस सुना दो वो क्यों नहीं मानता? सिर्फ तकरीर की वजह से कि मैं फलाने का मुकल्लिद। मेरे जोहर का दरस होता है सही मुस्लिम का जहाँ मैं जुमा पढ़ाता हूँ, वहाँ पर एक साहब हैं उनको मुझे इंतजामिया ने कहा जी इनको पाँव से पाँव नहीं मिलाते आप, इनको दावत दें। मैंने उसको दावत दी थी, कहते नहीं मैं आपका दरस बड़ी तवज्जो से सुनता हूँ, तारीफें करने लग पड़ा। तो समझदार पढ़ा लिखा आदमी तो मुझे सफ़ेद दाढ़ी बारिश मुझे कहने लगा कि जी आपकी बात ठीक है लेकिन मुझे थोड़ा सा टाइम दे। चंद दिनों के बाद फिर मुझे मिला, मैंने कहता आपकी बातों का मेरे पास जवाब नहीं है। मैंने कहा मेरी बातें नहीं है वो हदीस है। कहता आप ठीक कहते हैं लेकिन उसका मेरे पास जवाब नहीं है। मैंने कहा फिर आप तस्लीम कर लें। नहीं बस मैं जिस फिरके में हूँ मैं उसमें। ये सारा बवाल किसका है? ये सब तकलीद की कारस्तानियाँ हैं कि जिसने उम्मत के अंदर इतना इंतशार और इख्तलाफ फैलाया है। बहरहाल मेरे सामने अभी इस मिजाज के नहीं है कि मैं इस मसले पर मजीद हवाले दूँ और मजीद बातें करूँ। सिर्फ इतनी बात मैं इसलिए कर देता हूँ कि आप लोगों को शऊर होना चाहिए ताकि कभी इनसे गुफ्तगू हो। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा एक आमी आदमी भी इनके अलामे फहामे पर भारी होता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसलिए हम थोड़ी थोड़ी बातें कर देते हैं ताकि आपके जहन में ये बातें मालूम की हद तक रहें। वानजलना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़िला इलैहिम।
हमने ये जिक्र, जिक्र से मुराद यहाँ पर कुरान मजीद है, आपकी तरफ नाज़िर किया ताकि आप इसको लोगों के लिए खोल के बयान कर दो। मालूम होता है जब तक अल्लाह का नबी किसी चीज़ को ना खोले वो चीज़ खोल नहीं सकता। यहाँ पर मुनकरीन हदीस का रद हुआ जो हदीस को छोड़कर कुरान को समझना चाहते हैं कि नबी आया ही कुरान की तफसीर करने के लिए, तो तुम कैसे नबी की तफसीर छोड़ सकते हो। और दूसरी बात इससे ये मालूम हुई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी, ये इस्तेदलाल इमाम शाफी का है कि अल्लाह के नबी की जितनी अहादीस है वो सब के सब आपने कुरान से समझी। यानी कि आप यूं कह लीजिए अल्लाह के नबी की जितनी अहादीस है वो आपकी फिका है जो आपने कुरान से अखज की। फिका समझ तो कहते हैं, आपकी वो समझ है जो कुरान से आपने ली, तो आपकी सारी अहादीस कुरान की तफसीर है। और ताकि ये गौर व फिक्र करें। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हमें इस पर अमल की तौफीक।